तो आज हम लगाने जा रहे हैं चाइना शीट फिटिंग। तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, ये हमारे पास आ गया मेन बोर्ड। फिर इसके बाद आ जाता है नीचे लाइट प्लग। इन सब बोर्डों की हमने सफाई कर लेनी अच्छे तरीके से। कुछ बोर्ड की होगी और कुछ की रह रही है। इन बोर्डों की कचरा निकालने के बाद, पाइप फालतू काटने के बाद, ये आ जाते हैं हमारे पास मेन बोर्ड, पावर प्लग बोर्ड। डेंटल रूम है ये, इसलिए इतने ज़्यादा बोर्ड दिए गए हैं यहाँ पर। तो अब चलते हैं हम वीडियो से मुतलिक लाइट प्लग लगाने की तरफ। लाइट प्लग वगैरह लगाने के बाद हम आ जाते हैं मेन शीट्स पर। रूम की 2 फ़ैन है और बकाया लाइट्स हैं। इनके हम कनेक्शन करने के बाद आपको दिखाते हैं। नीचे लाइट प्लग लग चुका है। फिर आ जाता है हमारे पास लाइट प्लग, यहाँ पर इसके कनेक्शन हो चुके हैं। फिर आ रही है बेल पुश, इसके साथ भी कनेक्शन हो चुके हैं। ये आप देख रहे हैं। फिर आ गई हमारे पास ये फिनिशिंग मुकम्मल हो चुकी है। ये देख लें आप, बिल्कुल सीधी और प्लेन साथ दीवार के साथ लग के आई है शीट हमारी। बेल पुश, ये पावर प्लग आ गया एसी का। ये आ गया डबल लाइट प्लग। तो ये पावर प्लग आ गया, ये डबल लाइट प्लग, ये लाइट प्लग 6 in 1। तो आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।